वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बनाने वाली हूँ टोमेटो पापड़ी। आप इसे मटरी या नमक पारा भी कह सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है मैदा और उसमें मैंने डाला एक छोटा चम्मच अजवाइन, स्वादानुसार नमक और यहाँ पे मैंने मोइन लगाने के लिए लिया है घी। घी को हल्का सा मैंने गरम कर लिया है और हम इसमें डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी का मोइन डालने से जो पापड़ी है बहुत ही खस्ता बनती है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें जब भी आप मैदे की कोई भी चीज़ बनाएं। अगर आपको वो खस्ता बनानी है तो तेल की जगह पे आप घी का मोइन लगा सकते हैं। काफ़ी खस्ता जो पापड़ी है या मट्टी जो भी है अच्छे से खस्ता बन के तैयार हो जाएगी। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। जो मोयन है परफेक्ट है, उसे देखने के लिए आप आटे को इस तरह हाथ में लेके दबा के देख सकते हैं। अगर उसका गोला बन जाता है तो समझिए जो आपका मोयन है वो परफेक्ट है। ये देखिए मोयन जो है बिल्कुल परफेक्ट है। तो यहाँ पे मैंने लिया है टोमेटो प्यूरी। तो इसका जो आटा हमें तैयार करना है इसे थोड़ा थोड़ा सा डाल के तैयार करना है, पानी नहीं डालना है इसमें। यहाँ पे मैंने 3 छोटे टमाटर जो थे उसे पीस के लिया हुआ है। थोड़ा थोड़ा पेस्ट डालते रहिए टोमेटो का और इसे अच्छे से आटे के जैसे तैयार कर लेना है। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। ये देखिए जो आटा है वो तैयार हो चुका है। अब मैं इसे ढक के 10 मिनट के लिए रख देती हूँ। 10 मिनट हो चुके हैं, जो आटा है अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे हल्का सा मसल लेना है आपको और फिर उसके बाद में इसकी 2 से 3 बड़ी बड़ी लोइयाँ तोड़ लेनी है। ये देखिए इस तरह से बड़ी बड़ी लोइयाँ आपको तोड़ के ले लेनी है और उसके बाद में हमें इसे बेलना है। ये देखिए मैं यहाँ पे बड़ी बड़ी लोइयाँ ले लेती हूँ। आप चाहे तो इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना के बेल के पापड़ी जैसे बना सकते हैं, लेकिन मैं एक साथ में ढेर सारी पापड़ी बनाने वाली हूँ तो इस तरह से आप लेके बड़ा रोटी के जैसे बेल लेना है। ये देखिए ज़्यादा पतला भी ना करें, नहीं तो जो पापड़ी है वो खस्ता नहीं बनेगी। तो आप देख सकते हैं मैंने कितना मोटा यहाँ पे इसको बेल के लिया है, ज़्यादा पतला नहीं बेला है इसे। और उसके बाद में आपके पास ग्लास हो या कटोरी हो कोई, उसे इस तरह से कट कर लेना है पूड़ी के आकार में छोटी छोटी। और फिर एक फोक की सहायता से हम इसमें कर देंगे छेद। ऐसा करने से जो पूड़ियाँ हैं तेल में जाके फूलने वाली नहीं हैं। ये देखिए जो पापड़ी है बेल के तैयार हो चुकी है। तो मैंने यहाँ पे ढेर सारी पापड़ी को बेल के तैयार कर लिया है। आप इसे चाय के साथ में खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं टोमेटो पापड़ी। तो यहाँ पे मैंने जो पापड़ी है सारी तैयार कर ली हैं। चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। और काफ़ी अच्छा देखिए टोमेटो का जो कलर है काफ़ी अच्छा आया हुआ है। बच्चे से देख के खुश हो जाएंगे। आप ज़रूर ट्राई करें और साथ ही कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताएं कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। तो यहाँ पे जो पापड़ी है मैं सारी इसमें डाल देती हूँ एक एक करके जो भी है, और इसे अच्छे से तल लेना है मीडियम फ्लेम पे। ज़्यादा तेज़ आंच नहीं रखनी है। इसे तब तक तलना है जब तक इसका जो रंग है अच्छे से चेंज ना हो जाए और साथ ही अंदर तक खस्ता ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं इसका जो कलर है काफ़ी बदलने लगा है, काफ़ी अच्छा रेड कलर आ चुका है। अब मैं इसे टिश्यू पेपर पे निकाल लेती हूँ ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वो निकल जाए। तो इसी तरह जो बाकी पापड़ी हमने बेल के रखी है उसे भी फ्राई कर लूँगी। टेस्टी टोमेटो पापड़ी बनकर तैयार हो चुकी है। रेसिपी पसंद आने पर लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
थैंक यू।